हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल वैकेंसी गुरुजी में। दोस्तों, रेलवे भर्ती की तरफ से बहुत ही बड़ी बम्पर भर्ती आने वाली है जो जेई एसएससी जूनियर इंजीनियर की भर्ती है। आईटीआई वालों के लिए है दोस्तों। इसकी पूरी जानकारी आपको हम देंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों, स्किप मत करिएगा, पूरी जानकारी आप देखिए। मैं पूरी नोटिस के साथ और पूरे नोटिफिकेशन के साथ आया हूँ आप सबको इन्फॉर्मेशन देने। दोस्तों, अगर उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नया हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दोस्तों बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करिएगा ताकि जैसे ही कोई नई वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन आए आपको मिल सके सबसे पहले। जी हाँ दोस्तों, आपको सीधे ले चलते हैं उस रेलवे की जो कट किया था मैंने, उस पर आपको सीधे इन्फॉर्मेशन देते हैं। दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं रेलवे में तकनीकी पदों के लिए ठेके पर भर्ती। जी देख सकते हैं यहाँ पे, ये नई दिल्ली की न्यूज़ है, लाइव हिंदुस्तान की न्यूज़ है, आप जाके देख सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे अगर पूरी न्यूज़ दिखाएं तो हम रेल संरक्षण वर्ग स्टाफ की भारी कमी के कारण रेल परियोजनाएं प्रभावित हो रही हैं। इसको देखते हुए रेलवे भर्ती बोर्ड ने पहली बार रेलवे में संरक्षण वर्ग के रिक्त पदों पर ठेके पर नियुक्ति के लिए हरी झंडी दे दी है। रेलवे में इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रीशियन, सिग्नल और टेलीकॉम विभाग के हजारों युवाओं को नौकरी करने का मौका मिलेगा। और दोस्तों, यहाँ पे देख सकें तो आपके अगर दोस्तों बात की जाए आपके जो सैलरी वेतन की होगी, तो आप यहाँ पे ये इस बॉक्स में देख सकते हैं। तो आपके यहाँ पे बता दूँ तो ठेके पर होने वाली भर्ती 2 साल के प्रयोग के दौर पर होगी। लेबर 6 के तहत होने वाली भर्ती में 25,000 से 27,000 और 30,000 रुपये प्रति माह वेतन दिया जाएगा। मतलब कहीं ना कहीं आपकी जो सैलरी होगी वो बहुत ही अच्छी समझी जा सकती है। वहीं लेबर 7 में 32,000 से 34,000, 37,000 वेतन मिलेगा। इसके अलावा दूसरी श्रेणी में एक का ड्यूटी पास भी दिया जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पे अगर आपको बताएं तो मैं आपको सिर्फ जो मतलब इम्पोर्टेंट हेडिंग है उनको दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं तो 87 से अधिक पदों पर भर्तियाँ कर सकता है। सबसे अधिक विद्युतीकरण की परियोजना, मतलब दोस्तों आईटीआई जो इलेक्ट्रीशियन वाले हैं और जो पॉलिटेक्निक किए हैं उनके लिए सबसे बड़ी भर्ती हो सकती है दोस्तों यहाँ पे। और अगर आपको बताएं तो अधिकारी यहाँ पे देख सकते हैं, अधिकारी ने बताया कि एक अनुमान के मुताबिक रेलवे में संरक्षण पदों के 3.5 लाख पदों में से 25% से अधिक रिक्त हैं। इस प्रकार रेलवे ठेके पर यहाँ पे आप देखते हैं उनकी मेडिकल जांच अनिवार्य होगी। मतलब आपको पूरी जो शैक्षणिक योग्यताओं के अलावा उनकी मेडिकल शैक्षणिक योग्यताएँ जो मतलब आपके होंगे। और आपको बता दें तो भर्ती यहाँ के लिए इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल और सिग्नल टेलीकॉम विभाग की सीधी भर्ती की जाएगी। तो दोस्तों, जो भी नई इसकी नोटिस आएंगे हम आपको बताएंगे सबसे पहले। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करना, जैसे कोई वैकेंसी नहीं आए आपको इन्फॉर्मेशन मिले सबसे पहले। थैंक यू सो मच। जय हिंद।